महिलाओं के बारे में किस तरह से सोचते हैं शाहरुख खान? मुझे लगता है कुछ मेरी ज़िंदगी ऐसी रही है कि ज़िंदगी भर महिलाओं ने मेरी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा अहम रोल अदा किया है। मुझे कभी भी जब भी मैंने को लीड प्ले किया अपने को एक्टर के साथ, मेल को एक्टर के साथ, कभी पे पैरिटी नहीं हुई है। रास्ते पर निकले थे उसी रास्ते पर चल रहे हैं या लग रहा है कि रास्ता थोड़ा बदल गया? नहीं, रास्ता हमेशा बदलना चाहिए। आप एक रास्ता चुनोगे तो बहुत ही बोरिंग और बहुत ही प्रिडिक्टेबल हो जाता है। तो अभी 10 साल हो गया मुझे करियर फिल्मों में एंड करीबन 15 फिल्में की हैं एंड जो कुछ हुआ है लाइफ में, जो कुछ फिल्में हिट हुई है, फ्लॉप हुई है, सबका मिश्रण बन के मैं इस रास्ते पर आया हूँ। I was a smoker. I smoked for 2.5 years और 3 पैकेट I used to smoke.